ठंड के मारे भाई मेरी तो रहट बहने लगी। जो भाई राइडिंग करता होगा उसको पता होगा, इसमें बेइज्जती वाली चीज़ नहीं है। कोई बात नहीं, रियलिटी है गाइस ये। तो क्या हाल है सबको, इट्स फाल्कन 017। तो स्वागत है आपका मेरे छोटे से यूट्यूब चैनल में। अब मार दिया मैंने, सॉरी भूल गया था भाई, ये तो ज़रूरी है ना गाइस। 2026 आने वाली है तो सबके भाई नए नए प्लान्स बनेंगे। जैसे 2025 आने वाली है तो सबके नए नए प्लान्स बने थे, वैसे 2026 में सबके नए नए प्लान्स बनेंगे। सब अपने आप से नए नए वादे करेंगे। तो भाई सॉरी खांसी हो रही है। तो भाई हम भी कुछ नए प्लान्स करेंगे, अपने आप से कुछ वादा करेंगे। हम भी अपने आप से वादा करेंगे, कसम खाएंगे कि हमने इस साल में ये नई नई चीज़ें करेंगे। लेकिन होगा कितना वो तो वक्त ही बताएगा। 2025 में भी करा था हमने कि इस साल यूट्यूब में अपनी ग्रोथ लेनी है। ग्रोथ मिले, हमने काम किया तो भाई देखो, काम करोगे तो ग्रोथ मिलेगी। जहाँ आपकी मेहनत दिखेगी, चाहे जैसे भी हो, लेकिन आप मेहनत कर रहे हो। चाहे आप स्मार्ट वर्क भी नहीं कर रहे, हार्ड वर्क कर रहे हो, लेकिन उस हार्ड वर्क का भी ना आपको कुछ ना कुछ फल मिलेगा ही। कहते हैं लोग कि आज के ज़माने में हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क चलता है। वो चीज़ अच्छी है, लोग सही कहते हैं, लेकिन स्मार्ट वर्क के साथ साथ हार्ड वर्क भी ज़रूरी है। हम इस चीज़ को झुठला नहीं सकते, हार्ड वर्क को। तो भाई हार्ड वर्क अपना जारी रखेंगे। 2026 आने वाली है, उसमें अपना पूरा भाई 2025 में हमने जितनी ग्रोथ मिली है, हमारा 2026 का टारगेट है गाइस 10,000 सब्सक्राइबर करने का। बहुत ही छोटा सा टारगेट लिया है मैंने, ज़्यादा बड़ा नहीं लिया है। लेकिन सोचो 4 साल में मैं 4 साल से मैं यूट्यूब कर रहा हूँ। अभी मेरे 2,000 भी सब्सक्राइबर नहीं हुए और मेरे 4,000 घंटे वॉच टाइम तो दूर की बात है। अप्रॉक्स 1,000 हुआ है अभी, लेकिन मैं कर रहा हूँ। कुछ ज़्यादा बेनिफिट तो हुआ नहीं मुझे यूट्यूब से। मैं वीडियो वगैरह बना रहा हूँ, व्लॉगिंग वगैरह कर रहा हूँ। व्लॉगिंग प्लस राइडिंग दोनों करता हूँ मैं। नीच मेरा यही है कि राइडिंग प्लस व्लॉगिंग दोनों करता हूँ मैं। लेकिन कोई नहीं, एक दिन जरूर एक दिन भाई कामयाबी जरूर हासिल करेंगे हम। और भाई सेफ्टी जरूरी है। मैं जिंदा रहूंगा तो राइडिंग के कंटेंट लाता रहूंगा। और मैं ही नहीं रहा तो आपके लिए राइडिंग के कंटेंट लाएगा कौन? बाकी यूट्यूबर्स, वो तो लाते रहेंगे। मैं भी तो जरूरी हूँ भाई, मुझे भी तो देखो। हट जाओ बाबू। आई होप भाई वीडियो प्लस ऑडियो क्वालिटी अच्छी आ रही हो। तो मेरे साथ तो हर बार प्रैंक होता रहता है। कोहरे में ऐसा लग रहा है जैसे बूंदे पड़ रही हो भाई, जैसे हल्की हल्की बारिश हो रही हो। वाइजर चेंज कराना पड़ेगा भाई, इसको लगा के कुछ नहीं दिखता। नॉर्मल वाला लगवाना पड़ेगा। सच में बूंदे पड़ रही है यार। ज़रूर तेरा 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 ज़रूर।
क्लिच मैंने देखो इतना दबा रखा है, फिर मेरी बाइक चल रही है। 80% क्लिच मैंने दबा रखा है, 20% हल्का हल्का छोड़ रखा है मैंने। चलो भाई राइड कर लेते हैं, मज़ा थोड़े से भगाएं, लेकिन कहाँ भगाऊँ मैं, कोशिश करता हूँ भगाने की। गाइस हो रही है मैं बादलों की भाई ऊंचाइयों में, और मैं बादलों में भाई मैं देखो राइडिंग कर रहा हूँ बादलों में। मेरी आवाज फट रही होगी आई नो, लेकिन मैं बादलों की ऊंचाइयों में राइडिंग कर रहा हूँ, और मेरे जैकेट में हवा भर चुकी है पूरी, और मैं एक हाथ छोड़ नहीं सकता। ओ भाई भाई ठंड बहुत है। चलो भाई बादलों की ऊंचाइयों में। और गाइस ये मैं बादलों की ऊंचाइयों में, भाई ये हमारे यहाँ का फ्लाईओवर भाई बहुत ऊंचा है, और बादल देखो नीचे आ गए हैं, और मैं बादलों के बीच में देखो गाइस, बादलों के बीच में हमारी ईगल उड़ रही है, भाई ये देखो, देखते रहो बस तुम, और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। ठंड के मारे भाई मेरी तो रहट बहने लगी। जो भाई राइडिंग करता होगा उसको पता होगा इसमें बेइज्जती वाली चीज़ नहीं है, कोई बात नहीं, रियलिटी है भाई, ये बेइज्जती वाली चीज़ नहीं है, इसलिए बेइज्जती फील नहीं करना।